Hello everyone, I am Niharika. Welcome to the English Workbook. I have this practice set planned for all of you जहाँ पर हम connectors के कुछ questions करने वाले हैं. And again, just to tell you those who are new here, मैं कंटेंट बनाती हूँ इंग्लिश से रिलेटेड स्पोकन इंग्लिश एंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो इंग्लिश पूछी जाती है स्पेशली बैंक एग्जाम्स में. सो डू चेक आउट माई अदर वीडियोज ऑल्सो. मेक श्योर टू सब्सक्राइब द चैनल, हिट द बेल आइकन, डू लाइक एंड शेयर द वीडियो. इफ़ यू वांट टू कनेक्ट ओवर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, आपको उसके लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी. मेरी वेबसाइट अनअकैडमी पर जो मेरी प्रोफाइल है उसकी लिंक, एवरी डिटेल इज देयर in the description box. So before you leave the video, do check it out. Okay, so ये जो प्रैक्टिस सेट है 8 क्वेश्चंस हैं, कनेक्टर्स के क्वेश्चंस हैं. वन बाय वन मैं आपसे क्वेश्चंस करवाऊंगी एंड आई विल गिव यू एक्सप्लेनेशन एज वेल. टाइमर के साथ हम यहाँ पे प्रैक्टिस करने वाले हैं. बट बिफोर आई टेक यू अहेड, आई विल पुट वीडियो ऑफ माई वीडियो, मेरा वाला जो वीडियो सेक्शन है, ताकि आपका कॉन्सेंट्रेशन पूरा का पूरा क्वेश्चन पर हो. ओके, चलिए. सो नाउ वी कैन गेट इनटू द प्रैक्टिस. फॉर दीज क्वेश्चंस जो थोड़े छोटे हैं उनके लिए मैं आप लोगों को दूंगी 40 सेकेंड्स. स्टार्ट डूइंग इट. आपके पास इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, यू हैव ऑप्शंस. Okay, you got a couple of extra seconds. Anyways, not a problem, not at all a problem. So, first of all, कैसे करेंगे? लास्ट वीडियो में जो कनेक्टर्स का मैंने कुछ प्रैक्टिस कराए थे क्वेश्चंस, आई विल ट्राई पिनिंग इट समवेयर ओवर हियर. सो आप वो वाला सेशन भी ज़रूर देखिएगा. ना कमिंग ऑन टू दिस वन, इसका आंसर है देयर इज़ ओनली द फर्स्ट वन येट जो कि हम यूज़ कर सकते हैं. और क्यों? देयरफॉर का यूज़ जब करा जाता है, ओके, और जब यूज़ करा जाता है कॉन्सिक्वेंटली का, ये एज अ रिज़ल्ट किसी चीज़ के लिए यूज़ होते हैं. रिज़ल्ट के रूप में कुछ हो रहा है अगर, तब हम एज अ रिज़ल्ट बताने के लिए देयरफॉर लगाएंगे और रिज़ल्ट को मेंशन करेंगे, या कॉन्सिक्वेंटली लगाएंगे, या और उसके बाद में हम रिज़ल्ट को मेंशन करेंगे. सो दैट इज़ व्हाट वी डू. लेकिन यहाँ जो दो बातें हो रही हैं, इफ़ वी अंडरस्टैंड इट इन शॉर्ट, आई ऑलवेज टेक अ बुक टू द बीच. ओके, बुक लेकर जाना. आई नेवर सीम टू टर्न अ सिंगल पेज. बुक लेकर गए हैं तो एक्सपेक्ट करा जाता है कि पढ़ेंगे, ऑफ कोर्स, बट यहाँ पर जो हमें देखने मिल रहा है दैट इज एब्सोल्युटली ऑपोजिट. आई नेवर सीम टू टर्न अ सिंगल पेज. सो येट से कॉन्ट्रास्ट बनेगा यहाँ पर. आई ऑलवेज टेक अ बुक टू द बीच, येट I never seem to turn a single page. लेकर तो जाते हैं, लेकर तो जाता हूँ, लेकिन पढ़ता नहीं. That's what is said. Next question. That's your next question. I'll be giving you 40 seconds. The answer is third one. If the wines are kept in warm cellar, अगर warm cellar में जिसमें store करते रखेंगे, and acetous fermentation will soon commence, इस प्रकार का fermentation start हो जाएगा, the result will be vinegar. रिजल्ट की बात कर रहे हैं तो कॉन्सिक्वेंटली ही आना है. मीनवाइल एक चीज़ हो रही है, बीच में कुछ और हो गया.
परहैप्स शायद होता है, will not give you any meaning. Consequently यहाँ लगेगा fermentation will soon commence and the result will consequently be vinegar. So main verb के पहले जब लगाया जाता है या first helping verb के बाद में जो adverb लगाया जाता है, इसे हम वहाँ place करेंगे और sentence बनाएंगे. Jim could not take time off work. समय निकाल नहीं पाया. We had to cancel the family vacation. यहाँ पर जो हो रहा है, क्योंकि समय नहीं निकाल पाया, ये कैंसिल करना पड़ा. दो बातें हैं, दोनों को समझोगे तो रिलेशन ये ड्रॉ होगा. Therefore we had to cancel, इसीलिए कैंसिल करना पड़ा. जिम अपना ऑफ नहीं ले पाया, इसलिए कैंसिल करना पड़ा. जिम ऑफ नहीं ले पाया, सो इसीलिए. ये दोनों इसलिए इन हिंदी इफ आई ट्रांसलेट उसके लिए यूज होते हैं टू टॉक अबाउट एज अ रिजल्ट व्हाट हैपेंड. देयरफॉर और सो का यूज कर सकती हूँ, दोनों ही यहाँ लगेंगे. लेकिन अनलेस टॉक्स अबाउट कंडीशन, ठीक है, कंडीशन जब देते हैं कि इस शर्त पर ही होगा तब हम अनलेस का यूज करते हैं. कैन नॉट डू इट ओवर हियर. अब थोड़ा सा पैटर्न चेंज है, तो मैं आपको 45 सेकेंड्स दे रही हूँ. नाउ यू हैव 4 सेंटेंसेस, यू हैव 1 कनेक्टर. कौन से 2 पेयर होंगे और किस सीक्वेंस में होंगे कि उन्हें कनेक्ट करें तो एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए. दैट्स व्हाट यू हैव टू डू. Time up. Okay, just ignore these 3 words over here. As soon as the development of remaining 7 will commence, alarm goes off, planning approvals are received. देखो, development of the remaining 7 acres will commence. प्लानिंग अप्रूवल, कहीं ना कहीं फर्स्ट और थर्ड जो हैं हम रिलेट कर सकते हैं. ओके, फर्स्ट और थर्ड रिलेट कर सकते हैं क्योंकि अलार्म का कोई सेंस नहीं, और अलार्म जहाँ है वहाँ स्नूज बटन हम सब समझते हैं, वी माइट हैव यूज्ड आल्सो. सो ये दोनों जो हैं सेकेंड और फोर्थ वन, वो कहीं ना कहीं एक ही बात, एक ही टॉपिक के बारे में हो रही है यहाँ पर. राइट. सो व्हाट डू वी गेट टू सी हियर. हम अगर एज सून एज, जैसे ही एक काम होता है दूसरा होता है, तो अगर मैं सेकंड और फोर्थ के पेयर को ढूंढूं, फर्स्ट और थर्ड के पेयर को ढूंढूं, तो वो तो मुझे यहाँ मिल रहा है, बट आई नीड टू चेक. सेकंड बोलता है द अलार्म गोज ऑफ. ओके, एज सून एज द अलार्म गोज ऑफ, कॉमा, आई हिट द स्नूज बटन. अब ज़रूरी नहीं कि एज सून एज 2 के बीच में ही है, लेकिन कनेक्ट कर सकते हो ना. जैसे ही अलार्म बजता है मैं स्नूज बटन दबा देता हूँ. सो एज सून एज alarm goes off, I hit snooze button. Then as soon as development of 7 acres remaining ones will commence, planning approvals are received. Okay, so in this case हमको as soon as के बाद में यूज करना पड़ेगा. So what we will do, planning जो हो रही है यहाँ पर, अप्रूवल पहले आएगा. The development of these 7 acres will commence as soon as, इस केस में अब बाद में लगेगा, as soon as planning approvals are received. So सेकेंड वाले केस में आपको फर्स्ट और थर्ड के बीच में लगाना है,
क्योंकि ऑफ कोर्स अप्रूवल पहले होगा, जैसे अप्रूवल वैसे काम शुरू होगा, नॉट द अदर वे राउंड। एंड फर्स्ट वाला पेयर तो मैंने आपको समझा ही दिया है। डू द नेक्स्ट वन अगेन 45 सेकेंड्स। एंड आपको जो ऑप्शंस दिए हैं इनको देखना है आपको, एंड देन दीज आर दी ऑप्शंस, बिकॉज से कनेक्ट करना है। Okay, so in such questions what you are supposed to be doing, एटलीस्ट एक एक आइडिया रख लो। पॉपकॉर्न की बात है, मूवीज़ की बात है, शायद कहीं कनेक्ट करें तो फर्स्ट को फोर्थ के साथ में रखा जा सकता है। पार्लियामेंट की बात है, चेंज दी ऑर्डर है, एंड पॉन्डर करना, सोचना विचारना। मे बी कुछ वर्कआउट करे, मे बी ना करे, पर ऑफकोर्स पॉन्डर का काम, पॉपकॉर्न का काम पार्लियामेंट में नहीं होगा, पॉन्डर का काम मूवीज में नहीं होगा। सो व्हेन यू गेट अ स्ट्रॉन्ग सेट, मूवीज, पॉपकॉर्न, तो आप कोशिश करते क्या बिकॉज से जोड़ सकते हैं। आई डोंट वॉन्ट टू गो टू द मूवीज, मुझे नहीं जाना। ओके, टू द मूवीज मतलब मूवी थिएटर, ओके, टू द मूवीज बिकॉज आई हेट द स्मेल ऑफ पॉपकॉर्न। गिविंग सम सेंस, बिल्कुल बन रहा है। ओके, फर्स्ट और फोर्थ यहाँ है, यहाँ पर भी है, एक बार सेकेंड और थर्ड देखें। ऑल दो लगा हुआ है तो बिकॉज तो आएगा नहीं, ऑल दो के साथ में फिर आप येट लगा कर जोड़ोगे तो ये तो अपने आप में गलत कर देगा। बिकॉज को यूज़ करना है, क्योंकि को यूज़ करना है तो सही जगह करना होगा। सो दिस इज द ओनली राइट वन, एक ही पेयर है। ओके, अदरवाइज नहीं तो अभी वापस से पेयर करने की हम कोशिश करें। आई रियली एंजॉय ड्राइविंग सच अ नाइस व्हीकल। यू नीड टू पुट, आई और यू का कोई कनेक्शन इस प्रकार से तो बनेगा नहीं। यू नीड टू पुट मोर एफर्ट इन टू योर वर्क, चलो ठीक है। माई कार पेमेंट्स आर हाई, ड्राइविंग और कार शायद फर्स्ट और थर्ड कोई मीनिंग, कोई रिलेशनशिप रखे भी। देन यू वोंट, यू नीड, यू वोंट, यस अगेन समथिंग जो कि शायद हम साथ में रख सकते हैं। अब हम अदरवाइज से देखते हैं। यू नीड टू पुट मोर एफर्ट, अदरवाइज यू वोंट गेट अ पासिंग ग्रेड, एब्सोल्युटली राइट। सेकेंड और फोर्थ तो बिल्कुल बन रहा है कि आपको अच्छा एफर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो पासिंग ग्रेड भी नहीं मिलेगा। अब मैं फर्स्ट और थर्ड अगर देखूं, आई रियली इंजॉय ड्राइविंग, otherwise my car payments are high, my car payments are high, otherwise I really enjoy driving। कोई मीनिंग ही नहीं निकल रहा है फर्स्ट और थर्ड को अदरवाइज से कनेक्ट करने का। सो वी हैव ओनली वन पेयर, दैट्स योर आंसर। अगेन आपको जो सीक्वेंस है, जो ऑप्शन है, उसके अनुसार ही कनेक्ट करना है। आई एम गोना गिव यू 45 सेकेंड्स।
ओके, हाउएवर, ठीक है, हाउएवर भी कॉन्ट्रास्ट बताता है। हम शी की बात कर रहे हैं, ठीक है। शी नेवर लॉस्ट हर social poise, her balance, her cool. Okay, the situation was awkward. It rained, so we stayed home. She की बात करते करते we पर jump and we wanted. We stayed home, we wanted. Definitely आपको second और fourth में कुछ relevance मिल रहा है. She never lost her social poise. The situation was awkward. Social poise अगर नहीं उसने खोया तो कुछ situation हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है. फर्स्ट और थर्ड भी हमारे पास पेयर मिल रहे हैं. सो नाउ लेट मी कनेक्ट एंड सी, ठीक है। फोर्थ एंड सेकेंड एंड फोर्थ दोनों ही जो है वो मुझे यहाँ पर मिल रहा है। सेकेंड का फर्स्ट से कोई लेना देना है नहीं, तो इसको हटा देंगे, और सेकेंड और थर्ड का कोई लेना देना है नहीं, तो इसको हटा देंगे, क्योंकि बातें कुछ किसी पॉइंट पर तो एक डोमेन की हो, राइट। सो लेट्स सी नाउ, फोर्थ एंड सेकेंड, वी वांटेड टू स्पेंड द डे एट द बीच। हम चाहते तो बीच पर दिन बताना चाहते थे, लेकिन हुआ क्या, लेकिन इट रेन्ड सो वी स्टेड होम। हाउ एवर यहाँ लगाओगे, हाउ एवर रेन के कारण हमको घर रहना पड़ गया। चाहते कुछ और थे, हो कुछ और गया, उल्टा गया। जाना बाहर चाहते थे, रुक घर पर गए। सो दैट्स व्हाट वी गेट टू सी ओवर हियर। ओके, सो we wanted to spend the day at the beach, however it rained, so we had to stay, we stayed home. फर्स्ट बोलता है शी नेवर लॉस्ट हर सोशल poise, however the situation was awkward. Okay, so however she never lost her poise, the situation was awkward. There will be no point अगर मैं इसे स्टार्टिंग में लगाती हूँ। आप दोनों तरीके से चेक करो, आप जो दो का पेयर मिल रहा है हो सकता है वो स्टार्टिंग में लगे, बट हाउएवर इस प्रकार से स्टार्टिंग में नहीं लगता है। अब चेंज क्या करना पड़ेगा, नाउ दिस इज इंटरेस्टिंग। She never lost her social poise, however, थोड़ा सा सेंटेंस मॉडिफाई होगा, however awkward, क्योंकि awkward कितनी भी क्यों ना हो उसकी बात कर रहे हैं। ओके, my pen is not working, I'm really sorry. However awkward the situation was. आप इस तरह से इसको कंप्लीट करोगे, however awkward, and the word itself looks awkward over here, however awkward the situation was, क्योंकि थोड़ा सा स्ट्रक्चरल चेंजेस होते हैं when you join two sentences together. फिर आपको उस कनेक्टर के अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशन थोड़े बहुत करने होते हैं, सेंटेंस का मीनिंग नहीं बदलना होता। Okay, time up and we are done with the questions also. छोटा सा सेट था. So what do we get to see? हम यहाँ पर देख रहे हैं Jared is millionaire, जेरेमी इज ऑलवेज फ्लैट ब्रोक। ब्रोक का मतलब उसके पास पैसे नहीं। ब्रोक का एक मतलब होता है जब कोई बोलता है ही इज ब्रोक, शी इज ब्रोक, दैट मीन्स पैसे रहते ही नहीं। कॉन्ट्रास्ट, इन कॉन्ट्रास्ट अपने आप में एक्सप्लेनेटरी है कि नॉर्थ साउथ वाली सिचुएशन होनी चाहिए। सो जेरेड इज मिलियनेयर, इन कॉन्ट्रास्ट हिज ब्रदर, ये हिज कौन है, जेरेड ही है, आप शी के लिए तो हिज लगा नहीं सकते। In contrast, his brother Jeremy is always flat broke, totally पैसा नहीं होता है। तो ये दोनों आप in contrast से जोड़ सकते हो। It is not at all surprising that she gets such good grades. She is a very smart girl. तो ये कॉन्ट्रास्ट की बातें नहीं है, स्मार्ट है तभी तो अच्छे ग्रेड मिल रहे हैं। सो इन कॉन्ट्रास्ट को यूज करते हुए इन दोनों को ज्वाइन कर पाना इज नॉट एट ऑल अ पॉसिबिलिटी। सो इस वजह से ये दोनों ही होंगे जो हम कनेक्ट कर पाएंगे इन कॉन्ट्रास्ट का यूज करते हुए।
So that was it, students. Thank you so much. There are 2 new courses going on Unacademy Plus पर, और 1 PM पर चल रहा है एक डिस्क्रिप्टिव का कोर्स एंड इट इज़ वेरी फ्रूटफुल. 3 PM पर हम कर रहे हैं RC पैरा जंबल की प्रैक्टिस. सो अभी तक आपने अनअकैडमी में सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, आप अभी भी ले सकते हो. अच्छे से पूरी तैयारी वहाँ से कर सकते हो. आप NJM10 इस कोड का यूज़ करें. टेक द सब्सक्रिप्शन एंड गेट सीरियस विथ योर स्टडीज़. यहाँ पर भी आपको मेरे और वीडियोस मिलते रहेंगे. सो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर.